सो मीनवाइल हमारे साथ इस वक्त एक और पावर हाउस ने हमें ज्वाइन किया है, सोफिया अंजुम, वेलकम टू द शो, हाउ आर यू? Assalamu alaikum. Thank you so much for having me. Thank you very much. I was just listening to somebody who I truly do admire, Fakhri Alam. He knows that I'm such a big fan of his, and I've always admired whatever he has to do with Pakistan. But thank you so much for having us over. Thank you so much for your time. Okay, Fakhri, why don't you say something? Yeah. Yeah, I just wanted to say welcome. We were waiting for you. Glad to have Thank you you. Here. I was Good having to. some technical issues. I You know do. how I you know. I'm like, Good to see oh. you. I'm like, what on earth is going on? I had to like borrow my mom's phone. I'm like zero at this, man. It's horrible. That's perfect. But that's great. Great to see you. Great to see yeah, you. Great to see By you. By the way, Sophia. I have to. मैं यहाँ पर ये बात कहना चाहता हूँ कि सोफिया जो है वो एक बहुत एक पॉजिटिव इंसान है. And that's the kind of positivity we need in our country. That's the kind of positivity we need to teach our young people and our people on social media that you have to become positive. You can be critical, you can be opinionated, but you have to be positive. You cannot just decide ke yaar main bas ab ye keh dunga aise ki aise main dekh leta hu. Doesn't work like that. Thank you so much. But Sophia, I've got to say that you're a very very positive human being, and I really really appreciate that tremendously. Every time you're on radio, every time you're doing your show, you can hear that positivity coming out of the speakers, because that's what happens when a good spirit, when a good soul communicates with others. Thank you so much. I think my job is done. तो मैं चलती हूँ अब अल्लाह ने के बाद. नहीं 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 नहीं. By the way, जिसने भी ये आइडिया सोचा था, कि तीन वो लोग जो खुद होस्टिंग करते हो उनको इकट्ठा बिठा दिया जाए, was a bad idea to have. It's just a very very bad idea to start with. Exactly. It's such a good idea because we get to know each other, and to be very honest, Sophia, Fakhri is very right. Whenever we listen to your show, you're such a positive person. It Thank you. Really depicts your voice, and I really admire you, and I'm a very big fan of yours. That's so, very Sophia, sweet. Thank you. Yes. Tell us about your days. How are you spending your days? I'm a very jaise kehte na, my mom used to call me that I'm a bechain atma. I'm always doing something or the other. I cannot sit still, and I think that you need to do something in life to keep you alive. So I have a set routine that I record my radio shows, I record my YouTube shows, I spend time with my nephews and nieces, I keep myself busy. I don't think koi aisa time hai ki main sochu I don't know what to do with my life anymore and I'm getting bored. You're so lucky about it. I never get bored. Lovely, lovely, lovely. Okay, let's talk about Fakhri. Abhi aap bata rahe the Mission Parvaz was mashallah, it was all accomplished. But there was a mishap, kuch ek badkismati se kuch waqia aisa hua ke you were stuck somewhere. No, I was detained in Russia. When I landed there, there was a problem with the documentation, but my visa to be precise. और बजाय ये कि वो वाले प्रोटोकॉल्स फॉलो किए जाते हैं जो कि फ्लाइट क्रू के लिए किए जाते हैं एज पर दी आईको आईसीए और रूल्स इन द इंटरनेशनल एविएशन प्रोटोकॉल्स. उसमें होता ये है कि अगर आपका वीजा एक्सपायर हो जाए और आप किसी मुल्क की हदूद में पहुंच जाएं तो आपको 72 घंटे तक का रिलीफ होता है कि वीजा एक्सपायर होने के बाद भी 72 घंटे वो आपको दे अलाउ यू. उसकी वजह ये है कि ये जो कार्गो की फ्लाइट्स होती हैं जो आप और हम जिनसे वाकिफ नहीं होते, हजारों जहाज डेली बेसिस पे, कोविड से पहले अब तो नहीं बट नॉर्मल हालात में हजारों जहाज फ्लाइट्स जो हैं वो आगे पीछे हो रही होती हैं, जिसमें कभी कभार ये होता है कि कहीं से कार्गो की डिलीवरी लेट हो गई है, अराइवल ऑफ कहीं पे मौसम खराब हो गया है, कहीं पे वॉल्केनिक ऐश की वजह से राउट्स बंद हो गए हैं. तो उस वक्त ये वो किया जाता है कि जी अगर ठीक है आप अगर क्रू मेंबर हैं तो आपको एक्सटेंशन दे देते हैं हम, और वो जो सुपरवाइजिंग अथॉरिटी होती है इमिग्रेशन की वो उसको कर सकता है. बदकिस्मती से मेरे केस में हुआ ये कि जब मैं वहां पर पहुंचा और डेट का मेरी गलती भी है इसके अंदर, बाय द वे लेट्स आई एम नॉट द इनोसेंट पार्टी हियर आइदर. हां सो मैं इसके बारे में बड़ा पहले भी लोगों को कह चुका हूं, मैं 17-18 दिन से फ्लाइंग कर रहा था मुसलसल, और आप ख्याल रखिएगा कि मैंने अमरीका से सफर अपना शुरू किया था और मैं मुसलसल ट्रेवल करता हुआ अब जापान आ पहुंचा था. सो आई एम ऑन द अदर साइड ऑफ द प्लैनेट. I have gone through all the time zones, so my body is consistently jet lagged and I'm fatigued. तो जब मैं सुबह 3:30 बजे जहाज के पास आके अपना फ्लाइट प्लान देख रहा था तो उसमें जो डेट्स थी वहां पे मुझसे मिस कैलकुलेशन हुई, क्योंकि हमारा फ्लाइट प्लान जो है पायलट्स का वो सारे का सारा GMT के ऊपर आता है.
तो जीएमटी पे तारीख अभी भी वही थी, लेकिन जापान में तारीख बदल चुकी थी। तो मेरा फ्लाइट प्लान मुझे ये दिखा रहा था कि मैं जिस तारीख को टेक ऑफ कर रहा हूँ उसी तारीख को पहुंच रहा हूँ। मुझे वहां से खड़े होकर अपने जीएमटी के 10 घंटे या 11 घंटे का डिफरेंस कैलकुलेट करके देखना था कि मेरी तारीख चेंज हो गई है। तो मैं और मेरा फोकस, बिकॉज यू सी आई वाज नॉट अ वेरी एक्सपीरियंस पायलट एट दिस टाइम, आई वाज, मेरे पास 112 घंटे थे जिससे मैंने अपना ये टेक ऑफ किया अराउंड द वर्ल्ड का। दैट्स नथिंग, दैट्स किंडरगार्टन स्टफ व्हेन यू ट्राइंग टू डू अ पीएचडी लेवल मिशन। तो मैं जरा मौसम पे बड़ा घबराया हुआ था, खास तौर पे अब मैं जापान से रशिया जा रहा था, रशिया में ठंड बहुत ज्यादा थी, एंड यू नो यू नाउ लुकिंग एट सब आर्टिक वेदर वेयर यू नो आइसिंग इश्यूज आर देयर, आइसिंग ऑन द रनवे, आइसिंग ऑन योर एयरप्लेन सर्फेसेस, अ लॉट ऑफ अदर चैलेंजेस आर देयर। तो मैं वो जरा मौसम पे फोकस कर रहा था, मैंने डेट की कैलकुलेशन नहीं की। तो जब मैं पहुंचा तो उन्होंने कहा जी रात 12 बजे आपका वीजा एक्सपायर हो गया है। मजे की बात यह है कि मैं उनसे कहूंगी अच्छा अगर इस वक्त मैं मॉस्को में हूं तो नहीं, मॉस्को में अभी तारीख चेंज नहीं हुई, अगर आप मॉस्को उतरते तो आपका वीजा वैलिड था। जिस जगह पे आप उतर रहे हैं ये फार ईस्ट है, रशिया इतना बड़ा है उधर, यू नो कि यहाँ पर अभी तारीख चेंज हो गई है। तो उसमें वो बजिद हो गए और उन्होंने बड़ी जिद की और फिर उन्होंने मेरे साथ वो किया जो मैं बयान भी नहीं कर सकता कि मेरे साथ क्या किया, लेकिन मैंने वो काफी कुछ बयान कर दिया है। द बुक दैट आई रोट अबाउट मिशन प्रवास, द बुक व्हिच इज आउट, आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड, आई मीन आई हैव टोल्ड द होल थिंग कि मेरी रात कैसे गुजरी ना उनके पास। मतलब आप सोचें कि मैं उनकी कैद में हूँ, मैं उनसे कह रहा हूँ यार आपका कोई जेल वेल नहीं है जहाँ पे कोई बिस्तर विस्तर हो जहाँ मैं लेट सकूँ। उन्होंने कहा कुछ नहीं है, यहाँ पे इतना सा एयरपोर्ट है, इस एयरपोर्ट के अंदर हमारे पास कोई गुंजाइश नहीं है, अभी यहाँ पे आप दफ्तर में बैठे रहे सारी रात, यू नो। सो आई वेंट थ्रू क्वाइट एन ऑर्डेल, इट्स एन एडवेंचर, नाउ आई लुक बैक आई लाफ। बाय द वे व्हेन आई वाज गोइंग थ्रू इट, मुझे उस वक्त भी मेरे दिल में जो थी ना, मुझे पता था कि यार ठीक है ये इस वक्त है तो बड़ा मुश्किल काम जिससे मैं गुजर रहा हूँ, प्रेशर में भी बहुत था। उन्होंने मुझे शुरू में धमकियां भी लगाई कि तुम्हें 5 साल जेल हो जाएगी, हम तुम्हें 5 साल के लिए बंद कर देंगे, ये वो सब किया उन्होंने। लेकिन मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह एक ढीठ पाकिस्तानी की तरह कि मैंने कहा ये देखो जब तक मेरी एम्बेसी से मेरी बात नहीं होगी और मेरी सरकार से, मेरी गवर्नमेंट से मेरी बात नहीं होगी, आई एम नॉट गोइंग टू बज, बिकॉज दे वॉन्टेड मी टू टेक द प्लेन एंड गो बैक आइदर टू जापान और फ्लाई ऑफ समवेयर एल्स, एंड आई न्यू इफ आई गो बैक आई विल नेवर बी एबल टू फिनिश माई सर्कम नेविगेशन। So yeah. I had to hold my ground. I held my ground for a good decent 20 hours. This, उन्होंने मुझे ना खाना दिया, ना उन्होंने मुझे heated room दिया, ना मेरी उन्होंने jacket मुझे दी। मतलब मेरे साथ ठीक ठाक जो है ना James Bond type का, मतलब उनकी नजर में मैं कोई पता नहीं कोई CIA का या KGB, मतलब हाँ. वो अजीब कोई अजीब वो वाला agent वाला scene हुआ था मेरे साथ। But you have like stories to tell your like grandchildren later on कि देखो। Oh yeah. There are a lot of stories of these adventures that I have to, you know, share. I've shared a lot of them in the book. They're already out in the book. But there are a lot of other things that I haven't put in the book because, you know, I didn't want to. Dekho, at the end of the day, I went to Russia. After this trouble was through, I flew through their beautiful country. It's a beautiful country. I mean, here's the thing. I was on their far east side of that country. I was in Yuzhno-Sakhalinsk. I was in Petropavlovsk, and then Anadyr, their last airfield on the in Russia, bilkul, you know, Pacific Ocean ke tip pe, right opposite Alaska. It's white. I mean, that's as close as you get to the North Pole as you possibly can. So, I mean, I saw what I saw, and it was beautiful, and I put those pictures in the book as well. So I think I don't want to really complain about everything. What we had was fun. I like to talk about it as an adventure. But I don't crib about it. I'd like to, you know, I thank the Russian authorities for what they did. In fact, all the governments that cooperated. You know, I'm going to tell my mom. I'm going to tell my mom, excuse me, I'm not the Bechain Atma. He is the one. The Bechain Atma. True that. Sophia, there's a question for you. Radio or television? Oh, that is such a difficult question. I think my heart will always be in the radio because that's where I started off my career. So I think radio for sure. Definitely. Yeah. Abhi, TV presence aapki kaafi kam hogi, Sophia. Kya reason hai? Actually, to be honest, aapko baat bataun, mere shows regularly aate hain every week. It's just that I don't bother about them too much. I don't know, I'm more of a radio person, I suppose, because I don't watch TV myself so much, you know. I mean, I'm more of a TV show, TV season kind of a person. I'm more of a radio person, event host kind of a person.
तो मेरे टीवी शोज मुझे लगते हैं वो नहीं होते जरा साइड के ऊपर चल रहे हैं ना, बैक स्टेज वो चल रहा होता है मेरे साथ, वो साइड बिजनेस रखा होता है, वो चल रहा है, तो इट्स फाइन, यू नो, लाइक यू नो फॉर एज अ प्रोफाइल, हे यू नो व्हाट, आई आल्सो होस्ट शोज ऑन टीवी, दे कम ऑन पीटीवी होम एंड पीटीवी नेशनल, पीटीवी ग्लोबल, देखा ही नहीं कभी मुझे, तो मेरे प्रोड्यूसर कहते एक्सक्यूज मी सोफिया, आई थिंक इट्स टाइम फॉर यू टू एटलीस्ट से समथिंग अबाउट योर टीवी शो, लाइक ओके समथिंग मैन, या ठीक हो गया ठीक. Sophia, you have been hosting events and TV shows and obviously radio. What's the best moment of your whole career? Matlab de agar aap apne pure career ko kisi ek incident mein ya kisi achhi happening mein bata sake, what was that? I think the highlight, that one point that I clearly remember was meeting Junaid Jamshed. And that was nice. Actually on the sets of TV that we did a reunion for Vital Signs. Ab aap ye dekhein, us waqt Salman bhai, Salman Ahmed, Shahi Hassan, Junaid Jamshed, they were all together for the first time after many years on my show at PTV, the same show that Fakhre Alam was also a part of. You remember that? I remember. Of course I do. Yeah, I was talking what a great thing, yeah. That's what a great thing, yeah. What a great thing. Yeah. What an icon Junaid Jamshed was. He was. And I'm so glad. I'm so glad, Sophia, that you got to interview him and have him on your show, because that's one memory that not many people can have now. I know, but I'll tell you something so nice about him. Junaid Jamshed ki baat ye itni achhi thi ki he kept in touch afterwards. He used to text in and tell me that these are the people you need to promote on the radio, on TV. Inko promote karo, ye Pakistan ke upcoming stars hain. He was so humble, and I remember I told him about my bhai and bhabhi, because they were in UAE at that point of time, and he was like, "Main abhi umrah pe gaya, aur maine aapke bhai aur bhabhi ke liye dua padi." And I was like, who does that? Who remembers a regular host on TV on a random show? But he did. That was the best part. Remember. Wow. Wow. Yeah. That was the best part of your career. Yeah, he was a beautiful soul. Yeah. Okay, Fakhar, let's talk about yours. What was your part? Well, if you want to talk about Junaid Jamshed, one of the great things about Junaid Jamshed पहली बात ये कि आप लोगों को शायद ये पता नहीं होगा कि Junaid Jamshed जो थे वो मेरे पड़ोसी थे कराची में, हम आमने सामने रहते थे. बिल्कुल, मतलब जो जहां से उनका यानी कि आप समझेंगे जो उनका आखिरी घर था, तो वी वर बैंग ऑपोजिट ईच अदर. दूसरी चीज ये है कि मेरा कमाल की मेरे साथ जो हिस्ट्री है वो ये है कि मैंने Junaid Jamshed को उनकी ग्लोरी डेज में पहली दफा मिला था. मैं नया द यंग किड ऑन द ब्लॉक एंड ऑल दैट, एंड द फर्स्ट टूर एज अ म्यूजिकल आर्टिस्ट आफ्टर भंगड़ा रैप बिकेम अ हिट दैट आई गॉट टू डू ऑफ द ऑफ यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका. It was myself, Junaid Jamshed, Ali Haider, and Hadika Kayani. So, मैंने Junaid Jamshed को उस वक्त देखा था जब Junaid Jamshed का की ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुई थी, जब वो मेरी तरह जो थे, he was a free spirit, enjoyed life and he explored life and everything and hip all that. Hip and happening. And so I saw the entire transition happen in front of me. I saw how he went from that Junaid Jamshed over a passage of time, because main unke saath koi 4-5 dafa main America ke tour pe gaya hu, aur jab aap travel karte hain kisi ke saath aur 1.5 mahina aapko saath rehna hota hai, to aapko bahut kuch dekhne ko milta hai aur samajhne ko milta hai dusre par. So I saw the entire transition. Talking about my own memories, one of my finest and greatest memories was of course when I finished Mission Parvaz and I got to hold my Pakistani flag, come out and celebrate the fact that I've completed Mission Parvaz. But usse zyada badi memory jo hai mere liye wo abhi haal hi ki hai ke 7 february ko PSL shuru hone se pehle yahan Dubai mein ek bahut badi award ceremony ho rahi thi, to mujhe unhone approach kiya tha, unhone kaha ji ki hum chahte hain ki aap hosting kare. मैंने पूछा कि अच्छा उसमें होस्ट कौन कौन है, और मेरे अलावा तो कुछ 15-16 होस्ट थे. मैंने कहा यार इतने सारे होस्ट के बीच में मतलब खिचड़ी में मैं आई डोंट वांट होस्ट वो, तो उन्होंने कहा नहीं बट वी वांट यू टू बी पार्ट ऑफ द अवार्ड्स, तो व्हाई डोंट यू परफॉर्म. तो मैंने कहा मैंने तो 15-20 साल से कोई म्यूजिक नहीं किया, कोई परफॉर्मेंस नहीं की. उन्होंने कहा नहीं आप परफॉर्म करें. तो मैंने कहा अच्छा चले लेट मी थिंक अबाउट इट. एंड देन आई थॉट अबाउट इट एंड आई थॉट यू नो व्हाट, माय किड्स हैव नेवर सीन मी लाइव ऑन स्टेज परफॉर्मिंग म्यूजिक. सो आई सेड यस टू इट एंड ऑन 7th ऑफ फरवरी for the first time in my life, I was on stage doing a musical performance to a house packed of Pakistanis at the Coca-Cola Arena here in Dubai, right? And I had my son and my daughter, 8 and 10, sitting right in front and completely in awe of their father. Like, okay, we've heard about it, we've seen about it on YouTube, but this is our father. So that was a great moment. That was a great memory for me. Wow, man. Lovely. That's so cool. Okay, Osama Saleem, sing a song for us.
For sure. Achha, let's talk about your bhangra. No, bhangra we've done, bhangra. Yeah. But say, if you talk about Pakistan, you know, we should always, you know, sing things for. So I'd like this is my one of my favorites that I do every now and then. And in fact, this was part of the medley that I did on the 7th of February. Okay. चेहरे पे शान है, हाथों में जान है, ऊंची उड़ान है, दिल में तूफान है, लोहे का है जिगर, शेरों की चाल है, आंखें ओकाब की, इस्मा का लाल है, ओए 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 मुंडा पाकिस्तानी है, ए मुंडा पाकिस्तानी है, ए मुंडा पाकिस्तानी है, ए मुंडा पाकिस्तानी है, ले गया नंबर सारे 1-1, मारा जो छक्का फिर मिली ना बॉल, देखते रह जाते हैं सारे खिलाड़ी, पढ़ते हैं अपने चीते यूं सब पे भारी, ओए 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 ए मुंडा पाकिस्तानी है, ए मुंडा पाकिस्तानी है, ए कुड़ियां पाकिस्तानी ने, ए कुड़ियां पाकिस्तानी ने, yeah, it's been a long time, man. Good. Yeah, there you go. Lovely. Hey, do you remember, do you know, he had a song called Lot Ao, which is quite a hit back in the day also. Yeah. I remember that song pretty well. आज भी जीऊं तेरी यादों में बाहर तो हो जाए, अब तो मुझे लिरिक्स भी भूल गए. Fans would remember all the lyrics. Yeah, a lot of people do. I get these, you know, really interesting video clips that I get sent over from people. And somebody sent me a video on Twitter the other day. And he was playing, that's the guy with the acoustic guitar. Yeah. And he played Bhangra Pao on it. And I was just fascinated. That was just beautiful. I was so happy to see that. As if I've stalked Fakhri Alam, like I know everything about you. Come on, man. I follow you on Twitter. Cool. I follow you on Twitter as well. I stalk you as well. So you're not the only one stalking. So we're both stalkers. Good. We're stalking up. Okay. Sophia, we asked Fakhri about social media pe, you get a lot of appreciation as well as criticism. Yeah. So how do you deal with that? That's a very good question, but there's a very simple answer to that question. ये एक कान से सुने और दूसरे कान से निकाल दें. Because I don't wait with anyone, I'm like, there's no point कि मैं फिर explain करूँ, फिर response आए, फिर excitement चले, so I just ignore it and move on. अच्छा Sophia, have you noticed one thing कि कभी कभार आप अगले बंदे का profile पढ़ते हैं तो उसमें लिखा होता है MBBS, architect, engineer, you know, Oklahoma, Chicago, पता नहीं कौन की, मतलब you can tell कि यार पढ़ा लिखा आदमी है. और ऐसी बोंगी मारते हैं कि बंदा कहता है यार अब मैं इसका मैं तुझे क्या जवाब दूं, Exactly. Abhi recently kya hua that I was talking about the fact, this is about 3 weeks ago, na, jiske andar I was stressing on the need that there should be a lockdown in the country. This is before the lockdown began. So somebody said, aap kyun kya pata, lockdown kya hoga, aapko to fikr hai koi nahi, aap to ameer log hai, aapko farak koi nahi pada. I have an initiative called the Estuaries Care, in which my job is to give ration bags to the needy. Nahi, ye nahi pata. Yeah. बस ये नहीं, पता नहीं, है कि हम अमीर लोग हैं. बड़ा इंटरेस्टिंग बात है ये, मैंने भी अभी इसी बात पे मैंने तो वजीर आजम को डायरेक्ट वीडियो बना के अपलोड कर दिया था कि वजीर आजम का लॉकडाउन कर दीजिए, तो जिसमें मुझे बड़ी जो है ना वो उस जमात के दोस्तों से मुझे बड़ी जो है ना सुनने को पड़ी. बट हियर इज द थिंग, देखिए पहली बात तो ये कह देना कि आपको अमीरों आप अमीर लोग हैं या आप लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता. देखिए मैं आपको चीज देता हूँ, पहली बात तो आई डोंट नो अबाउट अदर्स, बट मैं तो अमीर आदमी नहीं हूँ, मैं तो एक मिडिल क्लास इंसान हूँ. और मैं आपको एक चीज बताऊं कि मिडिल क्लास बंदा जो है ना वो सबसे ज्यादा जो है ना फंस के रह जाता है हर तरफ से. वो ऊपर से भी प्रेशर खा रहा होता है और नीचे से भी प्रेशर खा रहा होता है, यू नो. सो आई वॉन्ट पीपल टू अंडरस्टैंड. देखिए ये कह देना कि जनाब वो जो आपको गरीबों का कोई एहसास नहीं, और देखें गरीब और आप अपने ये अय्याशी कैसे कर रहे हैं, आपने ये क्यों पहना हुआ है, आपने ये बैग कहाँ से लिया है, आपने ये ऐनक कहाँ से ली है, ठीक है ना, ये आपने पहनी हुई, आपको शर्म नहीं आती, आप ये चलता आप गाड़ी ये चला रहे हैं वो चला रहे हैं. आई स्वेयर प्लीज ट्राई डोंट डू दैट. आप प्रिविलेज ने प्रिविलेज ना, तो मैं ये कहना चाहता हूँ भाई, ये मतलब प्रिविलेज का ये जो आइडिया है इसको ये भी एक नेगेटिव चीज है जिसको के लोग हमें डिसमिस कर देते हैं बहुत सारी चीजों को. ऐसा नहीं होना चाहिए जी. देखें ये किसी का कसूर नहीं है कि वो अमीर है या गरीब है. बाय द वे लेट्स जस्ट स्टार्ट विद दैट.
ये तो अल्लाह ताला की तरफ से कि कौन कहां पैदा हुआ. उसके बाद मैंने बड़े बड़े अमीर लोगों को गरीब होते हुए देखा है और मैंने बहुत गरीब लोगों को बहुत अमीर होते हुए देखा है जिन्होंने मेहनत करके अपने हालात को बदला है. यू नो आप मेहनत करके अपने हालात को बदलते हैं तो ये कंप्लेन करना जो है ये अगर आप में कोई कमी है, अगर आपके अंदर कोई किसी चीज कोई चीज आपको रोक रही है कुछ ना करने से अपने हालात बदलने को, तो ये आपका मसला है. वो इस पे आप सारी दुनिया पे आप अपनी भड़ास निकाल लेते हैं, ये गलत अप्रोच है करने की. अगेन दैट्स अ नेगेटिव अप्रोच टू डू थिंग्स. So फिर ये जो फखर अभी बात कर रहे हैं, बहुत सारे टीवी पर्सन या जो लोग इस तरह से इंडिपेंडेंट स्पेशली व्हेन इट कम्स टू वुमेन, आप लोग समझते हैं कि वी अर्न अ लॉट और हमारे पास तो बहुत ऐसे हैं, वी कैन स्पेंड हमारे घर दो दस महीने भी बैठे हुए तो वी आर लाइक ओके विद दैट. हां नहीं मतलब सी दैट्स वन वेरी प्लेजेंट वे ऑफ सेइंग व्हाट यू आर सेइंग. मुझे इतना सब गुस्सा चढ़ता है कि मेरी कुछ हमारी आप भी हमारी कॉलीग्स हैं, हमारी कुछ कॉलीग्स के साथ इतनी बदतमीजी की गई है कि अच्छा बड़ी घड़ी पहनी हुई है तस्वीर के अंदर, अच्छा ये कपड़े पहने हुए हैं तो तुम काम क्या करती हो. यू नो वेयर आई एम गोइंग विद दिस, आई डोंट वांट टू से इट बिकॉज़ इट्स जस्ट वेरी ऑब्नॉक्सियस टू से दैट. दे वुड से दैट काइंड ऑफ नॉनसेंस एंड आई एम सॉरी टू से इट, जस्ट इट रियली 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 इन्फ्यूरिएट्स मी कि लोग इस किस्म की घटिया बात कर देते हैं बगैर सोचे हुए. और मैं ये सोचता हूँ कि ये कौन से वालदैन हैं, इनकी क्या तरबियत थी कि उन्होंने इस किस्म की जो है वो लोग जो है वो अपने बच्चों की तरबियत की है कि वो इस किस्म की घटिया सोच रख सकते हैं. यार मैं आपको एक चीज बताऊं, क्या हर कोई जिसके पास पैसा है क्या वो हर कोई दो नंबर है यार, या हर कोई इंसान जिसके पास कोई चीज आ जाती है तो क्या उसने कोई गलत काम करके हासिल की होगी. I mean, what kind of nonsensical approach is that? Yeah, I think character assassination has been very sort of, synonymous with women in our part of the world, because they feel that if women have had any kind of a power or a platform in our country, then she must be the wrong kind of woman, because why has she achieved so much of success? So this is the kind of notion that we need to change. And also, देखिए अगर आप मेरा personal example है, बाकियों को छोड़े चले मैं अपनी बात करती हूँ. I work day and night to research for my shows, to get the content that I require, to coordinate with the guests, to make sure ki main din raat apne energy is cheez pe lagaun to make a difference in my society, in my Pakistan. To main mehnat nahi kar rahi, mujhe mehnat ka ajr kis tarah milega. Paisa to ek form hai, respect dusri hai, identity teesri hai, right? Beautiful, beautiful, so very well said, Sophia. वेरी वेल सेट. मैं सिर्फ एक चीज कहना चाहता हूँ कि ये जो हमारी खवातीन की खास तौर पे शो बिजनेस या सोशल मीडिया पे या somebody who is in a good position who's made her way to representing Pakistan, उनके बारे में जो लोग भी गलत बात करते हैं ना, मैं बताऊँ वो क्यों करते हैं, क्योंकि वो खुद बुनियादी तौर पे कमजोर लोग होते हैं, क्योंकि वो खुद इनएडिक्वेट लोग होते हैं, क्योंकि ये उनका इनफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स होता है, क्योंकि ये अंदर उनके अंदर जो उनकी नाकामी है ये उसको और किसी तरीके से इसकी अक्कासी नहीं कर सकते, अपनी नाकामी को अपनी नाअहली को छुपाने के लिए दूसरों पे समझते हैं कि हम कीचड़ उछाल के किसी और के ऊपर हम शायद बड़े हो जाएंगे. एंड दैट्स सच अ बैड बैड वे ऑफ लिविंग योर लाइफ, दैट्स सच अ पैथेटिक वे ऑफ लिविंग योर लाइफ. आई फील सॉरी फॉर दीस पीपल. यू नो आई जस्ट लाइक टू से दैट इफ यू वांट टू डू समथिंग इन लाइफ जस्ट गो अहेड एंड डू इट, यू नो वर्क फॉर इट. जिसे कहते हैं ना कि मेहनत कर हसद ना कर, so it has some kind of logic to it. हमारे लोग हमारे यहाँ ज्यादातर लोगों को ये कि मैं उनसे मेहनत भी नहीं कर रहा हूँ यार, ये बताओ कि मिलेंगे कैसे, हिसाब किताब बताओ, शॉर्टकट बताओ, शॉर्टकट बताओ. ठीक हो गया सारे सान फखर भाई, सब कर लिया आपने, अब कोई काम करने का क्या, अब कौन सा काम करने का इरादा है आपका? यू हैव ट्राइड एवरीथिंग. अभी तक नहीं, ये बात नहीं है कि मैंने सब कुछ कोशिश कर ली. अभी जो कुछ चीजें रह गई हैं उसमें मेरी नजर में मैं दो तीन चीजें और करना चाहता हूँ. एक तो मैं सेलिंग सीखना चाहता हूँ ताकि मैं खुद सेल कर सकूँ, और दूसरी चीज जो मैं करना चाहता हूँ वो है पोलर रीजन्स को एक्सप्लोर करना चाहता हूँ. सो आई वांट टू विजिट द एंटार्क्टिका एंड द आर्कटिक सर्कल एंड जस्ट विजिट एंड जस्ट स्पेंड सम टाइम देयर एंड see the northern lights and see the polar life how it is. I know it's very challenging, but I know ke polar expeditions jaate hain, bahut sare polar expeditions jaate hain, and I'd like to be part of a polar expedition at some point in life. But of course ye cheeze to zindagi mein aati jayengi, and again I'm an adventurer, I'm an explorer, and I'd like to adventure and explore more. Okay, may I suggest something?
I think that, you know, you are a mentor, and I think that so many people would love to learn from you. And I think that, you know, how, for example, if you take a look at what Zulfi has done all his life, he's mentored a lot of musicians and artists. I think you are the perfect person to mentor people who want to do something with their life. Because you've done it all, you know, in a nutshell. Right. You've been a pilot, you've been an artist, you've been in the entertainment, social work, even fashion, you know, remember the shoes? Fashion, So, you know, he's done everything. Absolutely. He's done everything. Yeah, so, I think you should do a mentorship. People would love to attend your master classes. Well, so I don't need to do master classes. What I do, Sophie, is that I reach out to people who reach out to me, I reach out back. I try to help them out. I try to, you know, they ask me questions. I do get a lot of questions like that. And, you know, I just believe that I'm still learning. I have a lot to learn. And I have learned a lot. I'm not the same person I was 5 years ago. I look back at myself and I look at that person that I was 5 years ago. And I look at myself now and the way I think about things. And I say to myself, oh, my God. Oh, my, was I like that? You and mean I when feel you were like, over on my show? When you were I would say, you know, 5 years ago, I would say, you know, that I was still not thinking to the capacity that I'm thinking right now, or using, you know, my mind like the way I am right now, or how my heart is right now. So it has been a journey. We all go through a journey. So I consistently am going through a journey, and I'm more than happy to share it with anybody. And I appreciate the idea. But I think that if we are talking about mentorship, Sophia, you're no less. I think you're no less for Pakistani women, for Pakistani young ladies, for Pakistani young girls. I think people like you make a great case to be role modeled, to be looked up, looked at as a role model, and to be followed. So, thank you know, so now much. That now that we've been, हमने एक दूसरे की तारीफें कर रहे हैं. मैं वो सोची थी. But the tissues, I actually love it. और तुम भी मतलब किसी से जो firstly, by the way. I saw this show of yours and all that. The guys sent me the link and they said, you know, we're doing this online. So I was like, really? And then I saw what you did with Danny Morrison. And then Danny sent me a message. Hey, listen, man. We want an answer for that. We need an answer for that. We need an answer for Danny's comment. So Danny's what do right. you want to say to Danny? It takes a pagal to recognize a pagal. It's as simple as that. There is no rocket science to it. The only reason why me and Danny Morrison get along so well is because we are both pagals, you know. We are, you know, all nuts and screws dhile in a cricket field. So we thoroughly enjoy it. Danny Morrison is, he is a fantastic human being, you know. Other than what you see on television and what you see, you know, out there in public, he's just a fantastic human being. He's never insecure. He is never worried about, you know what, I'm going to share this knowledge with this person. You pata nahi, you know, he might surpass me. Nothing like that. There are no, you know, hang-ups about the guy. The man is well-grounded. He's earned his respect and, you know, has come this far in life. He's represented his country. He's, you know, played cricket with some of the greatest icons and legends of the eras, you know. So the man is just fantastic. And he's bold, he's bald, and he's pagal. And that's just amazing. Wow, we got a detailed answer to that. So, Sophia, tell us about your interest in cricket. Do you like watching cricket or maybe playing? You know, I think, first of all, I'd just like to say that while watching cricket and watching Fakhri Alam on screen is a great combination. I think that since he started, you know, doing a lot of shows, it really has caught my attention. And I also tweet him and tell him that I am a huge cricket lover. But I remember that my cricket interest was at the peak in 1999. But when we lost in the final, it broke my heart to pieces. Yeah. After that, I think, do you remember? When we won the T20 World Cup, I think wo ek aisa World Cup tha ki Pakistan needed it because it was a breath of fresh air. Because everything was going bad for Pakistan and suddenly we won the World Cup. Usme mera interest wapas aaya. And PSL, I think, brought back the action again. So I'm a huge fan. I support a lot of teams. Peshawar Zalmi, I've always supported. But this time around, Multan Sultans and Lahore Qalandars were A1. Yes. I love them. आप यूथ आइकन है, काफी फॉलोइंग है, नेक्स्ट इलेक्शन में हिस्सा लेंगे. फखर आलम, दिस क्वेश्चन इज फॉर यू.
माजी में मैंने you know, I've dabbled very closely with political parties and with political figures. You know, I've worked very closely with them. I have you know, experienced that firsthand. और मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि I realized with the passage of time that politics is not for a person like me. I cannot be hypocritical. I cannot operate the way politicians need to operate in Pakistan. That's just not my, you know, the way I live life. तो मैंने बड़ा time गुजारा. आप लोगों को पता है कि I've been very close to Bilawal at one time. I worked very closely with him. Then I worked very closely with a lot of my PTI friends. They're now in the federal cabinet. You know, I worked very closely for social causes. But I realized that politics is not my cup of tea. And I personally believe that har cheez ka ilaaj siyasat se nahi hai. Agar hum khud behesiyat-e-muashra apni kuch cheezon ko sahi karna seekh lein, to dekhen aapko main ek cheez batata hu. लॉकडाउन में ना पुलिस की जरूरत हो, मतलब कमाल ना हो कि हम एक ऐसा मुआशरा बन जाए कि टीवी पे एक अनाउंसमेंट आए कि जनाब आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग अपने घरों पे रहें, इस वक्त ये लाजमी है कि आप लोग अपने घरों पे रहें और हम कल से जो है 8 बजे के बाद रात को कोई हमें बाहर ना नजर आए और बाहर कोई पुलिस भी ना फिर रही हो और सब लोग घर में बैठ जाए. मैं चाहता हूँ कि हम ऐसा मुआशरा बने, हमें सियासतदान की शक्ल ना देखनी पड़े कि यार अच्छा वो वजीर आजम का खिताब कब आएगा तो वो क्या बताएगा हमें, या हमें फलां जो है वो लीडर जो है वो हमें बताए कि हमने क्या करना है. देखिए बदकिस्मती से अगेन पाकिस्तान में भी जो लीडरशिप की जो जो पोजीशनिंग बन गई है वो ये बन गई है कि गरीब तबका जो है वो अब ये उम्मीद करता है कि उसको किसी तरीके से कैश पैसे मिल जाए. मैं जी मैं आपके लिए वोट डालूंगा, आप मुझे कैश पैसे दे दें, आप या मुझे वो अपना कोई प्रोग्राम हो उसके तहत पैसे दे दें या वो दे दें. यू नो दैट्स नॉट व्हाट लीडरशिप शुड बी अबाउट एंड दैट्स नॉट हाउ द सोसाइटी शुड बी. अब सवाल ये पैदा होता है क्योंकि मैं बड़े यू नो मैं देखिए किसी को ब्लेम नहीं कर रहा, लेकिन हमें एक चीज तो अपने आप से खुद बहसियत कौम अपने आप से पूछना होगा कि यार इतने सारे लोग जो हैं वो पढ़े बगैर पढ़े लिखे जो है मुआशरे का हिस्सा बन गए, यानी कि अनपढ़ लोग आ गए मुआशरे के अंदर, यानी कि रूरल बेल्ट के अंदर आप चले जाए, आप गाँव में किसी में चले जाए, आप वहां के हालात देख लेंगे, एजुकेशन का दूर दूर तक नाम नहीं, और अगर एजुकेशन है तो वो लोकल मदरसे में है. तो अब आप सोचें कि एक 21वीं सदी में, अब वो एक हमारे मुफ्ती साहब हैं, उन्होंने कल परसों पता नहीं कोई बयान दे दिया कि मैं साइंस को अपने जूते पे रखता हूँ. आई डोंट वांट टू नेम द मौलवी बट यू नो कि फवाद चौधरी ने बोला तो उन्होंने उसका जवाब दिया कि मैं साइंस को अपने जूते पे रखता हूँ. अब मेरी उनसे गुजारिश है कि अगर आप साइंस को अपने जूते पे रखते हैं भाई तो आप अपनी घड़ी भी उतार दीजिए, आप अपना चश्मा भी उतार दीजिए, आप अपनी गाड़ी जिसमें सवारी करते हैं उसमें भी मत सवार किया करें, आप घोड़े के ऊपर चला करें या किसी टांगे पे चला करें, आप वो जो इतनी बड़ी दूरबीन लगा के चांद ढूंढते हैं वो फिर दूरबीन वो जो टेलीस्कोप है उसको जिसको आपको इस्तेमाल ही नहीं करना आता भाई, मैं आपको 100% उनको वो बिल्कुल आप अपना फोन भी छोड़ दें, आप घर पे टीवी भी ना देखें, आप टीवी के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी ना करें, चूंकि ये सब साइंस है. अगर आप इसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते तो है तो देखिए इस्लाम में हमें बार बार सिखाया गया था इल्म हासिल करो, इल्म के ऊपर बड़ा जोर डाला गया था, हमें इल्म से जब भी आप दूर, और साइंस इल्म ही का एक पूरे का पूरा हिस्सा है, एक मतलब पूरी की पूरी वो है. तो हम जो थे हम तो अगर आप चले जाए जब अंडलुसिया के जमाने में जो स्पेनिश मुस्लिम एरा है उसके अंदर चले जाए आप ऑटोमन एम्पायर की तरफ चले जाएं तो देखेंगे क्या करते थे हम लोग. एलजेब्रा हम कर रहे थे, केमिस्ट्री हम कर रहे थे, एस्ट्रोनॉमी हम कर रहे थे, ये सब कुछ कर रहे थे. फिर ये क्या हुआ कि हमने अपने आप को जो है वो दूर करते चले गए साइंस से, इवन आर्ट एंड लिटरेचर, इवन आर्ट एंड लिटरेचर, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. सो आई पर्सनली बिलीव कि मेरी गुजारिश है सब लोगों से कि मेरे सियासत में आने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यकीन जाने मैं भी सियासत में आऊंगा कोई पता नहीं आफ्टर कपल ऑफ इयर्स मैं भी वही हरकतें कर रहा हूं जो आज तक हम देखते आए हैं, क्योंकि निजाम ऐसा है और निजाम का मसला ये कि निजाम को अगर ठीक करना है तो निजाम को ठीक सियासतदान नहीं कर सकते. अब निजाम को सिर्फ ठीक कर सकता है मुआशरा. मुआशरा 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 आपने 2017 में एक गाना भी बनाया था पॉलिटिक्स पे, आप कुछ फर्क आया उससे या नहीं, क्या उसका नहीं मुझे, लेकिन लोग मिलते हैं कहते हैं फखर भाई मुझे ये बताएं कि आपने उस गाने में गालियां भी दे दी थी, आप कैसे हाउ डिड यू गेट अवे विद इट. मैंने कहा यार हियर्स द थिंग, आई नो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा हियर्स द थिंग इजंट दिस वंडरफुल दैट आई कैन गेट अवे विद दिस एंड आई सेड बट आई सेड लेकिन आप इस गाने के अंदर गौर से इसके लिरिक्स को अगर सुने
तो मैं आपको एक चीज बताऊं, मैं आपको चैलेंज कर सकता हूं किसी को भी कि क्या ये लिरिक्स, ये गाने के अंदर जो बातें मैंने की हैं, ये हकीकत से कितनी दूर है. यू नो इट्स एक्चुअली वेरी हार्श सोशल कॉमेंट्री. इट माइट बी वल्गर, इट्स नॉट मेंट फॉर फैमिलीज. वी मेड इट वेरी क्लियर कि यू नो एक्सप्लिसिट लिरिक्स हैं इसके, लेकिन हमने ये इसलिए बनाए थे क्योंकि ये मेरे दिल से, मतलब आप सुने, देखिए मैं आपको बताता हूँ, मैं जब अपने दोस्तों के साथ बैठता हूँ ना, तो हम लोग जब बातें करते हैं ना, तो जब हम मुल्क के हालात की बातें करते हैं तो हमारे मुंह से बहुत सारी गालियां निकलती हैं. तो मैंने फिर वो देखिए ये फैक्ट है, अगर कोई इसको ऊपर कुछ बोले के नहीं जी मैंने तो आज तक कोई गाली नहीं दी, दैट्स बकवास, आई डोंट बाय. या एग्जैक्टली, वी ऑल डू दैट, वी ऑल डू दैट. तो हमने, मैंने जब इस गाने के लिरिक्स लिख रहा था तो मेरे साथ शिजान थे इस गाने में, तो वो के फखर भाई ये तो बड़े खतरनाक लिरिक्स हैं, तो लोग, मैंने कहा देख भाई शिजान, इसके बाद एक ही काम होगा, या तो हमें किसी दूसरे मुल्क में सियासी पनाह लेनी पड़ेगी, ठीक है ना, असाइलम लेना पड़ेगा, ठीक है ना, और या ये कि ये गाना जो है ना आवाम के, कि ये बिल्कुल हमारे दिल की आवाज है. तो चूंकि गाना इतना ज्यादा विशेष था कि जो लोग उसको एक्सप्रेस भी करना चाहते थे, तो प्राइवेटली मुझे हर कोई कहता था, मतलब इस मुल्क के बड़े बड़े सियासतदान हैं जिनके मेरे पास प्राइवेट मैसेजेस विंडो पे मेरे व्हाट्सएप पे आते थे, कहते थे यार तुम बड़े कमीने हो, तुमने ये क्या गाना बनाया, और साथ में भाई बहुत एंजॉय कर रहे हैं, गाड़ी में फुल इसको ब्लूटूथ के साथ लगा के ऊंचा ऊंचा एंजॉय कर रहे हैं हम लोग, यू नो, एंड इट वाज सोशल कमेंट्री. इट इज सोशल कमेंट्री. या इट इज You know, I'll tell you something. Yes. While you're talking about his song, I remember that you know, Shehzad Roy's song called Laga Re, you know, and Laga Peer ka gana, you know, all these songs hit it really truly in the bud, you know. Lyrics ka bhi dekhte hai ki wo, aur gana bhi dekhte hai. Achha, dekho, un dono ke lyrics so aise the ki they could get away with it on TV, na? Mere lyrics aise bil, mere hargiz aise lyrics nahi the. मेरे दिल की जो कैफियत थी उसमें बिल्कुल हरगिज ऐसे लिरिक्स नहीं थे, यू नो, तो यू नो, सो उसकी, और एंड इफ यू रिमेंबर कि ये दो पार्ट में था गाना, इसका पहला वर्जन जो था वो था शिकवा पाकिस्तानी, और फिर दूसरा वर्जन जो था वो था जवाबे शिकवा पाकिस्तानी. पहले वर्जन में तो हम आवाम बन के गाना गा रहे थे ना, कि ना बिजली ना गैस ना मिले, यहाँ पे पानी परेशानियां हैं, रोज फिर भी जिंदा पाकिस्तानी, खड्डे बड़े टूटे रोड, इस मुल्क की कहानी, यहाँ गन वहां गन, फिर भी जिंदा पाकिस्तानी, यू नो, मुश्किलात हैं बड़ी, कोई गल नहीं, सबको अपनी पड़ी, कोई गल नहीं, सो वी वेंट ऑन, यू नो, ऑन एंड ऑन लाइक दैट, यू नो. तो वो था स्कूल और कॉलेज, फिर डिग्री भी ली, जॉब लेने गया, सबने मेरी मिल के ली, ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर, सबने मुझे दिखाए हैं बाग बगीचे, सफारिश सफारिश रिश्वत सफारिश, सबने की सिर्फ कैश की गुजारिश, सब साले चोर हैं, बड़े हराम खोर हैं, रिश्वत का जोर है, अवाम कमजोर है, चल लुट पाकिस्तानी, शाबाश पाकिस्तानी, हिम्मत कर पाकिस्तानी, आगे बढ़ पाकिस्तानी. ये था जवाब, ये था शिकवा. उस वीडियो के एंड में फिर वो दो सियासतदान बैठे देख रहे होते हैं, और वो एक कहता है दूसरे से कि यार इसका तो जवाब देना पड़ेगा, तो फिर हमने इसका जवाब दिया था, ओए दो प्लेट बिरयानी पे बिकने वालों, ठीक है ना. वो वहां से हमने ये कहानी शुरू की थी कि वो था, सो यू नो वी केम अप विद द लिरिक्स के लैंड क्रूजर पे फिरता हूँ. अब मैं लिरिक्स यहाँ कह नहीं सकता बिकॉज आप दोनों खवातीन हैं, यू कैन लिसन टू द सॉन्ग अलोन व्हेन यू हैव द टाइम. ट्रस्ट मी, वी गेट द जिस्ट ऑफ इट. हमें सब कुछ सुनाई दे रहा है, दिल से सुनाई दे रहा है, दिल से सुनाई दे रहा है. ठीक हो गया. Sophia, any message for your fans, because people love you and absolutely every work you do, you want to say something to your fans? That's really sweet. I think I'm pretty vocal and pretty active on the social media platforms also. I'm always talking to my listeners and my viewers and my followers. I think abhi jo mauka hai, kyunki quarantine mein hai, sab lockdown mein hai, so I think Fakhri Alam ne jitne bhi lyrics aapko explicitly bataye hain, to main aapko pyar se wohi cheez retaliate bol karke bolti hu. Sure. Please apne gharon mein rahiye. It's best to stay safe, to stay indoors. Government ki policies ko dhyan se padhiye, dekhiye, suniye, rules follow ki. But I think ke sare log abhi digital par hain. Everyone's on the social media. So that's more of a point for all of us to spread happiness and love and positivity. Bajaye iske ki aap negative comments kare aur to put other people down, think on ways of building communities, of building each other up, of doing something constructive like learning a new skill, a new language, acquiring a new skill jo aage jaake aapko madad kar sakti hai kisi tarike se. So the only way that we can get through this is to be positive and to be productive. That's my message. Lovely, lovely. And Fakhri Alam, hame aap pe fakhr hai, fakhr zaman se zyada.
लाहौर कलंदर्स का और आई थिंक कराची किंग्स का मैच हो रहा था लाहौर का गद्दाफी स्टेडियम में. ये बड़ी एक मुझे पीएसएल की एक मेमोरी है मेरे दिल में जो हमेशा के लिए. आई लाइक टू थैंक द पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड लाहौर स्पेशली. तो मैं उस वक्त उस दिन मैंने उर्दू कमेंट्री का अपने डेब्यू किया था. पहली दफा मैं टीवी पे उर्दू कमेंट्री कर रहा था वकार यूनुस के साथ और बाजिद खान के साथ. तो फखर जमान आउट हो गए. खैर एनीवे वो छठे ओवर से लेके दसवें ओवर तक वो कमेंट्री खत्म हुई. उसके बाद मैंने फिर नीचे जाना था बाउंड्री साइड पे प्लेयर्स का इंटरव्यू करने के लिए और यू नो नीचे से जो आप मैं रिपोर्ट्स अपनी देता था. तो मैं वॉक करके जब ऊपर से निकला मीडिया बॉक्स से गद्दाफी स्टेडियम में और नीचे साइड स्क्रीन से होके मैं शुरू हुआ चलना तो मैं जूनियर स्टैंड्स और फुल हाउस फुल था आपको पता है. तो ना सब लोग ना जोर जोर से मैं चलता हुआ जा रहा हूँ पीछे आवाज आ रही फखर फखर फखर. मैंने कहा यार फखर जमान को कह रहे हैं उस पे बेचारे पे पहले इतना प्रेशर उसकी परफॉर्मेंस नहीं है उसके ऊपर इतना प्रेशर डाल रहे हैं इतने जोर जोर से नारे लगा रहे हैं फखर फखर कि वो बेचारा पहले ही परेशान है. वो आधे रस्ते में मुझे ख्याल है कि फखर जमान की तो कमेंट्री के दौरान ही मेरे आउट हो गया था. मैंने खुद बोला कि वो आउट हो गए फखर जमान तो ये फिर फखर जमान भी मरे. तो जब मैंने ऑडियंस मैंने उधर क्राउड के वो इनक्लोजर्स की तरफ देखना शुरू हुआ ना तो सबने ना मेरी तरफ ना यूं इशारा करके फखर फखर करना शुरू किया. यू नो आई हैड टीयर्स इन माय आईज लिटरली ऑन द एज राइट देयर. आई कुडंट बिलीव इट. And so here's the thing. I always, you know, one of my dreams was to play cricket for Pakistan. And the dream was, you know, main bowling kar raha hoonga aur stadium mera naam pukar raha hoga ya main batting kar raha hoonga and you know everybody would be wanting me to hit a boundary and you know would be chanting my name together. And then Allah Taala ka kya ek nizam hai ki usne kaha chal dekhte hain ye khwahish us tarah nahi kisi aur tarike se ho hi jayegi. So I'm you know really I'm very lucky. I'm very grateful to the Almighty Allah. And talking about PSL, we saw your dub matches with Azhar, Zainab and all. How was that? Kya mazedar aap logon ne logon ko interact kiya tha Twitter pe because people were literally enjoying that. So hua ye tha ki maine pehli dafa dubs match jo tha wo 2015 mein kiya tha jab main Asia Cup host kar raha tha. और फिर उसके बाद वर्ल्ड T20 के लिए मैं होस्टिंग के लिए गया था. तो मैंने तब ये डब्स मैचेस का सिलसिला शुरू किया था. और तो लोग जो थे ना कहते थे नहीं अच्छा और पीपल यूज्ड टू बी शाय. हां मैं करवाता था ना मैंने मिसबाह उल हक से डब्स मैच करवाया हुआ है यार. कैन यू बिलीव दैट मिसबाह उल हक जैसा सोबर इंसान. मैंने कहा तुझे करना है मिसबाह. यस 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 ये बहुत पुरानी बात है मुझे हंसी आ रही है सोच के. दिस इज अबाउट मोर देन 10 इयर्स अगो. अच्छा हमारे रेडियो स्टेशन की एक टैगलाइन थी म्यूजिक इज माय लाइफलाइन. So we went up to him. I said, "Junior, I said, can you please say hi? This is Miss Paul Huck and FM 91. Music is my lifeline. Lahore wala kuat. Main kyun bolu music? That's how Miss Paul. So I have Miss Paul se bhi dub smash karvaya. Maine अगर आप लोगों को याद हो बम्बल से जो इंग्लिश कमेंटेटर हैं बड़े मशहूर उनसे भी इंग्लैंड पाकिस्तान की सीरीज में पहला करवाया था. और जो मेरा सबसे पहला डब्स मैच था वो बम्बल के साथ था. बम्बल के साथ मैंने किया था लगान वाला डायलॉग चूंकि इंग्लैंड पाकिस्तान की सीरीज चल रही थी. फिर मेरा दूसरा डब्स मैच था रमीज राजा के साथ. सो आई डिड अ लॉट ऑफ देम. बट हियर इज द फनी थिंग. इस वाले पीएसएल में मैंने ग्रांट एलियट को कहा कि भाई तू आ जा मेरे साथ तू उर्दू में करेगा. उसको मैं एक एक जुमले की ना मुंह की रिहर्सल कराता था कि मुंह कैसे हिलाना है तुमने. ठीक है तो एक तो वो हिट होने शुरू हुए. और ये जो आप वीडियो इस वक्त दिखा रही हैं स्क्रीन पे जिन्होंने शेरवानी पहनी हुई है तो ये शेरवानी मैंने उनको पहनवाई. एक दोस्त की दुकान पे इनको लेके गया कराची में और इन्होंने कहा मुझे कुछ लोकल कपड़े पहनवा दे. तो मैंने कहा चलो वहां पर ये शेरवानियां लटकी हुई थी. मैंने कहा ये शेरवानी पहनो. फिर मैंने कहा अच्छा अब ये बोलो कि मेरी शादी करवा दो. एंड ही डिड नो व्हाट दैट मीन्स. ठीक है ना. ही डिड नॉट नो व्हाट इट मेंट. मैंने ये उसका वीडियो बनाया. उसने कहा मेरी शादी करवा दो. मैंने कहा चल भाई अजहर अली शुरू हो जा. मैंने ट्वीट कर दिया. मैंने पोस्ट कर दिया. अच्छा वो वायरल हो गया. वो टीवी की हेडलाइंस में चला दिया तीन चार चैनल्स ने कि जनाब के वो ये ना वो हो गया. अब मुझे दो दिन के बाद जो है ना एहसास हुआ कि तो बहुत ज्यादा वायरल हो गया और वो तगा ठग उसके मैसेजेस. अच्छा एंड हियर इज द फनी थिंग. मैं मजाक नहीं कर रहा खुदा की कसम. ट्विटर की टाइमलाइन पे जाओ मेरी टाइमलाइन के नीचे देखो अमेरिका से कनाडा से आई थिंक स्वीडन से फिर जहाँ जहाँ पाकिस्तानी मौजूद हैं वहाँ पे पाकिस्तानी खवातीन के मैसेजेस हैं जी कि आई एम इंटरेस्टेड इन मीटिंग योर फ्रेंड. आई एम इंटरेस्टेड इन Rishta.com. तो मैंने तो सब कहा शादी ऑनलाइन मैं शुरू करता हूँ भाई. अब यानी कि इतना बड़ा कमाल हो गया वो हुआ. उसके बाद दो दिन बाद मुझसे उसने पूछा ग्रांट एलियट ने स्टूडियो में कि यार व्हाट डिड आई से व्हाई इज इट एवरीवेयर एंड एवरीबॉडी इज टैगिंग मी. मैंने कहा इट वाज बेसिकली यू सेड दैट यू नो गेट मी मैरिड. कहते हैं आर यू सीरियस माय वाइफ इज गोइंग टू किल मी.
फिर उसने स्काइप पे अपनी बीवी को लिया और स्टूडियो से, और वहां पे चूंकि न्यूजीलैंड में वो टाइम जोन का डिफरेंस होता था, उसके साथ टाइमिंग सेट की, मुझे कहा कि बैठ, फिर आई स्काइप पे उसकी बेगम और उसे कहा कि नाउ टॉक टू द गाय हु डिड दिस, और मेरे मुझे सामने किया और कहा कि नाउ एक्सप्लेन टू माय वाइफ व्हाई यू डिड इट, ठीक है ना? देना था ना फेवरेट पास्ट टाइम है हम लोगों का, नहीं वो उसकी बीवी ने तो उसकी ठीक उसकी ऐसी की तैसी फेर रही थी अपेरेंटली, जो मुझे बाद में पता चला। तो मैंने कहा जो ही उसने मुझे स्काइप के ऊपर किया तो मैंने कहा आई एम सो सॉरी, you know, he didn't want a wife. I promise you, he didn't want a wife. All he said was, I'm here for about a few weeks. Find me a girlfriend. So I said, listen, you can't find a girlfriend for you temporary. We'll have to find you a wife. So then I did this video for him. Uske baad get on with the program. Jo uske baad uski biwi ne mujhe aur usko jo sunai hai Skype ki call ke upar, wo usko samajh mein bhi aa gayi ki ye bahut jo hai na shararti aadmi hai, isne kham kham mein mara khada karwa diya basically. So ye situation hai. Zavadash, we have a comment for you, Sophia. I would like to read that for you. Hi, Sophia. I've been following you for so long, and I must mention that you are truly one of the finest of our country, positive, energetic, and truly inspiration. Love what you do, TV, radio, and social work. That's so sweet. There's a comment for you. That is really very sweet. I think this is the kind of feedback that gets everyone going. And, you know, this is the kind of energy that you get. And the respect factor that I was talking about, dekhi, money is just one part of it all. Respect is the most important that gets you going in good and bad times, both, for sure. Absolutely. Any message for... Yeah, sure. आपको पता है PSL में मैंने तीन different जितने भी teams हैं ना उनके events host किए थे. So Peshawar Zalmi का जब launch था ना इनके anthem का last time around Peshawar में हुआ, तो आपको याद है, किसी को याद है वो लॉन्च? वो किसी को याद नहीं होगा लॉन्च जो मैंने होस्ट किया. मेरे साथ तो ऐसी ऐसी हरकतें हुई नहीं है दैट ऑल द इवेंट्स, लाइव इवेंट्स दैट आई हैव होस्टेड, आई थिंक मैं अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को बताऊंगी, बच्चों तुम्हारी दादी या नानी ने ये इवेंट होस्ट किया. वी वांट टू नो सोफिया. सो पेशावर में पेशावर जलमी का एंथम लॉन्च हो रहा था, दिस इज 2 इयर्स अगो. ओके, डैरन सैमी आ रहा था, एवरीबॉडी वाज सपोज्ड टू बी देयर. हुआ क्या, द स्टेज that the stage almost fell because हमारे जो पठान भाई हैं वो कूदना शुरू हो गए, कूदना बार बार. मैंने कहा भाइयों मेरे प्लीज सेटल डाउन, अभी सारे आएंगे. नहीं जी नहीं, हल्ला गुल्ला पूरा स्टेज और लाइव पीछे के ऊपर हम थे. डैरन सैमी बेचारा, he was you know like so scared. डैरन ने कहा ये हो क्या रहा है, but we were like you know we're just showing love to you. तो वो तो we had to cancel that entire event because people got overly excited. तो ये तो हम बात आपको कहते हैं कि भाई रूल्स तो फॉलो कर लिया करें. मतलब एक लाइव इवेंट है आपका, पूरी दुनिया देख रही है, आप छलांगे मार रहे हैं, तो मतलब ये क्या इमेज है दूसरे लोगों को मतलब, हमारा, you know? सोफिया, इस तरह के बहुत सारे इवेंट्स पे आपको ऐसे बहुत सारी चीजें फेस करनी पड़ती है. मुझे तो हंसी आती है ना, मेरा तो टैक्टिक ये होता है कि मुझे गुस्सा नहीं चढ़ता, मुझे तो हंसी आती है बिकॉज़ आई एंजॉय होस्टिंग सच इवेंट्स लेटर ऑन, सो आई कैन टॉक अबाउट देम. वाओ, फॉर एनी मैसेज फॉर योर फैंस एंड देन वी विल वाइंड अप द शो. भाई कितने और मैसेजेस दूं यार, इतने सारे मैसेजेस दे दिए. मतलब कुछ भी नहीं, आई थिंक अगेन जस्ट स्टे पॉजिटिव. मुश्किल हालात हैं, मुश्किल वक्त है, आने वाले दिनों में जो इकोनॉमिक इंपैक्ट है वो बहुत जोर का लगेगा पूरी दुनिया में. उसका जो रिपरकशंस हैं वो हम फील करेंगे और पाकिस्तान में भी करेंगे. तो मेरी गुजारिश ये है कि यू नो ट्राई टू बी मोर रिस्पॉन्सिबल इन द वे दैट यू कंडक्ट योरसेल्फ फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड्स. इट्स नॉट एज सिंपल एज इट लुक्स. इट ये जो अभी पार्शल लॉकडाउन हुआ है जिसमें कुछ लोगों को इजाज़त दी गई है, उसको सब लोग अब्यूज़ कर रहे हैं पाकिस्तान में, मैंने ये सुना है. ये गलत अप्रोच है, ये अप्रोच सही नहीं है. मैं भाषण देने के लिए नहीं बैठा हुआ, मुझे इसलिए फिक्र है पाकिस्तान की कि मेरे बुजुर्ग अभी भी पाकिस्तान में हैं, मेरे रिश्तेदार बहुत सारे पाकिस्तान में हैं, मेरे दोस्त अहबाब कॉलीग्स पाकिस्तान में हैं जिनके साथ मैंने अपनी सारी जिंदगी गुजारी हुई है. मैं नहीं चाहता कि कोई मैं बुरी खबर सुनूं किसी के लिए. मैं नहीं चाहता कि मैं किसी को भी तकलीफ में देखूँ, क्योंकि वो जो मुझे, मैं सिर्फ जो सेल्फिश इंसान होगा उसके दिमाग में ये आइडिया होगा कि मुझे क्या फर्क पड़ता है, तो आपको क्या फर्क पड़ता है, आप तो उधर जाके बैठ गए दुबई में. भाई ऐसी बात नहीं है, हम सब के जो है ना के रूट्स पाकिस्तान में, तो हमें फर्क पड़ता है, हमें डर लगता है, हमें दर्द होता है पाकिस्तान के लिए. सो लेट्स जस्ट यू नो बी रिस्पॉन्सिबल इन आवर अप्रोच. बाकी ये स्टे हैप्पी, स्टे सेफ,
You know, live your life positively and listen to Sophia on her FM 91 and keep watching her show on television and subscribe to her YouTube channel. Also subscribe to this YouTube channel. It is very important that you subscribe here. अगर आप इसको subscribe नहीं करेंगे, तो आने वाले दिनों में आपके लिए बहुत सी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। आपका महबूब आपको ठोकर मार के आपको बाहर कर सकता है। आपका इंटरनेट बंद हो सकता है। आपका इंटरनेट का डेटा जो है वो स्लो हो सकता है। हाँ, तो आपके साथ बहुत कुछ हो सकता है, इसलिए गुजारिश है कि इस YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए एंड गुड लक टू ऑल ऑफ यू गाइस, हैव लॉट्स ऑफ फन. Thank you so much for your time, guys. It was lovely talking to you. Stay blessed and Allah Hafiz. Listen. Before I say bye-bye, can I dedicate a song? Can I dedicate a song? I mean, you don't have to play it, but I'm just dedicating the song. So there's a track by Junoon called Khwab. Okay, it's a beautiful track. तो उसका एक line है जिसको जिसका बहुत famous line है कि रात ढलनी तो है. बिल्कुल आने उजाले तो हैं. सो लेट्स डेडिकेट दिस स्पेशली टू एवरीबॉडी दैट इज इंशाल्लाह दिस टू शैल पास. स्पोकन लाइक अ ट्रू रेडियो जॉकी. वू या थैंक यू थैंक यू. टेक केयर. अल्लाह हाफिज़. बाय बाय. Guys, we were in conversation with Fakhri Alam and Sophia Alam. It was such a powerhouse show. So I hope you like it. Give feedback on our official page, Sports Fever 360. And आज के जो questions हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी. लेकिन कल के episode का जो best question है वो मैं आपको बता दूं. बल्कि in fact ये question हमारे पास display हुए हैं आज के show के कि which one is Fakhri Alam's most favorite? Singing, flying, acting, and hosting. इसके साथ साथ जी Sophia Anjum के लिए what is the memorable moment of Sophia's career? ये दो सवाल हैं, इनके आप जवाब देंगे and you will win a hamper from Sports Fever 360. And the best question of episode 18 is Maaz Ahmed ne kiya tha, what was the big breakthrough of you guys? Ye congratulations Maaz Ahmed, aapko bahut bahut mubarak. Aur kal ke hamare mehman honge Samuel Hassan jo ke PCB ke marketing head hain, director media PCB hain. Kal hame wo join karenge, unke sath hum kuch light mode pe conversation karenge. Till then stay tuned, take good care of yourself. Allah Hafiz.